Hello everyone, hope you all are doing well. I'm back with another swatch and review video. So I got this Gucci bronzer a couple of days back. One of my dearest friend was coming from the USA and I asked her to buy one for me. So here it is. Okay, let's talk about packaging. It's a cardboard packaging, I think that's what you call it. Or it has a Gucci logo all over it. It's 13 grams and 0.45 ounces, which is quite good. The price of this compact is $62 on the Sephora website, which makes 10,000 something Pakistani rupees. The shade name is Indian Sand 030. Let's open it. It comes with this cute and beautiful velvet cover. Now let's see. The packaging is so luxurious. Let's open it. Looks like a nice warm tone bronzer. It has a mirror over here and a small compartment. जिसमें ये brush भी हमें मिल रहा है. I don't think so it's much of use क्योंकि मैं personally तो bronzer थोड़े बड़े brush के साथ करती हूँ लेकिन it can be used for defining nose maybe. Let's swatch it. Extremely soft in touch, velvet touch. Try it with the brush. See how pigmented it is. आप difference देख सकते हैं skin tones में जहाँ मैंने bronzing की है. A little more. अच्छा इसमें अगर मैं बहुत करीब से देखूं तो मुझे गोल्डन शीन भी नजर आ रहा है. Well, I'm happy I got my hands on this one. I hope you liked it too. Do tell me in the comment section by commenting. If you liked the video, please subscribe to my channel, like and share it with your friends and family. Thank you for watching. Hi everyone, today we're going to take a look at the Huda Beauty Mercury Retrograde Eyeshadow Palette. Currently this palette is available on the Sephora website or ye $67 ka hai. $67 in Pakistani rupees would be around 11,100 or something like that. Aur agar aap kisi authentic page se ise mangwana chahe jaise ki Instagram pe pages hain aur Facebook pe pages hain to wo thoda extra charge karke aapko batayenge. Maybe 12,000 or 13,000, it depends. So now let's open the palette and let's see ki yahan pe kya likha hai. Okay, so they say ke it has 18 eyeshadows or 9 are buttery mattes, 6 are high shine creamy metallics, 1 glitter powder or 2 sheer multi reflective shadows. अच्छा, packaging जो है इसकी plastic की है, बहुत fine plastic है, कोई local plastic नहीं है और holographic reflective parts है, मतलब ये जो portion है holographic है. इस side पे, अंदर की side पे full एक बड़ी mirror है. Let's start the first swatch. Cosmic. It's high sheen creamy metallic shade. ये कुछ light pink है और silver सा इसमें कुछ इसमें tones आ रहे हैं. The second shade is Utopia.
ये बिल्कुल मैट शेड है। द थर्ड शेड इज अल्ट्रा वायलेट। दिस इज हाई शीन क्रीमी मेटालिक शेड। ये पर्पल शेड है और इसमें हल्का सा पर्पल ग्लिटर भी नजर आ रहा है। द फोर्थ शेड इज न्यूबला। अच्छा, ये ग्लिटर पाउडर है। ये ग्रे है, लाइट ग्रे, कुछ पर्पल मिक्स। द फिफ्थ शेड इज मर्करी। ये हाई शीन क्रीमी मेटालिक शेड है। द लास्ट शेड फ्रॉम द फर्स्ट रो इज हेज। ये बिल्कुल मैट शेड है। द फर्स्ट शेड फ्रॉम द सेकेंड रो इज ऑफ बैलेंस। ये एक मैट शेड है। द सेकेंड शेड इज गैलेक्सी। ये भी हाई शाइन क्रीमी मेटालिक शेड है और इसमें हल्का सा ग्लिटर भी नज़र आ रहा है। थर्ड शेड है लिब्रा। ये एक बहुत प्यारा लेवेंडर कलर का शेड है। फोर्थ इज क्रैश। ये भी एक मैट शेड है। फिफ्थ शेड मोमेंटम। ये एक मैट शेड है। लास्ट शेड इज सुपर मून। आई लव दिस कलर। अच्छा, ये शीर मल्टी रिफ्लेक्टिव शेड है। ये जो शेड है मोमेंटम, ये कैमरे में इतना विजिबल नहीं है, लेकिन ये बहुत प्यारा कलर है। थर्ड रो में पहला शेड वर्टेक्स। सुपर मैट। नेक्स्ट इज हॉट मेस। ये एक बेरी शेड है और मैट फिनिश में है। नेक्स्ट इज सुपरनोवा। हाई शाइन क्रीमी मेटालिक शेड। फोर्थ शेड कार्मा। मैट शेड। सेकेंड लास्ट शेड इज गोल्ड ग्लिच।
Okay, so the last shade from the palette is Present. अच्छा ये हाई शाइन क्रीमी मेटालिक शेड है ये लास्ट दो के सारे शेड्स हैं और आई लव द पैलेट ओवरऑल सारे शेड्स बहुत प्यारे हैं सो दिस वाज द मर्क्यूरी रेट्रोग्रेड आई शेडो पैलेट बाय हुदा ब्यूटी आई लव द पैकेजिंग द शेड्स एंड द स्वॉचेस वर प्रीटी गुड इफ यू लाइक द वीडियो और इन्फॉर्मेटिव लगी हो आपको तो गिव इट अ थम्स अप और शेयर करें सब्सक्राइब करें टू माय चैनल थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग Hello everyone, hope you all are doing well. Welcome back to my channel. Today's video won't be a long one as I just wanted to show what I bought from Miniso. Yes, I bought this little organizer. So I was roaming around or I saw this organizer in the corner. I saw it quite a few times before lekin I had no idea ki main isko kis cheez ke liye use karun. Lekin finally phir I thought I know what to use it for. Anyways, I'll tell you in the end ki main ye kis liye maine isko liya hai. और फिलहाल मैं आपको दिखाती हूँ कि इसकी इस तरह की शेप बनती है एंड इट्स अ हार्डबोर्ड एक्चुअली टू ड्रॉर्स हैं इसके सो लेट्स ओपन इट सो इट हैज़ टोटल फाइव थिंग्स ये दो ड्रॉर्स हैं ठीक है एंड दीज आर द टू शीट्स विच वी गोइंग टू प्लेस इनसाइड द ड्रॉर्स दिस इज़ द मेन कंपार्टमेंट जिसकी हमें ये जिप बंद करनी है एंड दिस इज़ हाउ इट इज़ गोइंग टू बी राइट इस तरह की दो कंपार्टमेंट्स बनेंगी हमारे पास ओके नाउ लेट्स मेक द ड्रॉर्स तो ये हैं हमारी ड्रॉर्स इफ़ यू सी अगर हम इसको प्लेस नहीं करेंगे अंदर तो द ड्रॉर्स आर गोइंग टू बी लाइक दिस विदाउट एनी शेप ठीक है यू गोइंग टू प्लेस दिस हार्डबोर्ड इनसाइड इट यस एंड दिस इज हाउ द ड्रॉर विल बी I'm going to set the other drawer. Good. Achha, the drawers are ready. Aur ab we're going to place it inside the compartments. Like this. And this. Here you go. This is how it looks और इसका size बहुत अच्छा है It's not tiny, मतलब tiny is kind of waste कि उसमें हम क्या रखें except बच्चों की jewelries का और something like accessories वगैरह कुछ भी glasses ये वो लेकिन this is a really nice size मतलब अच्छा deep है ये and now I'll tell you the reason मैंने इसको लिया क्यों है The reason I bought this organizer is just because of Zalant. क्योंकि Zalant के pampers मैंने अपने room के एक chair में रखे होते हैं और वो आता है he opens all the bag and he throws the pampers here and there. फिर मुझे कभी chair के नीचे से उठाना पड़ता है कभी मुझे उसको bed के नीचे से उठाना पड़ता है तो I thought this could be useful. तो मैंने ये लिया है Zalant के pampers के लिए उसके wet tissues के लिए उसके sodo cream के लिए because he opens the sodo cream and he makes a huge mess out of it. Now I'll tell you मैं इसको किस तरीके से organize करूँगी I've brought these 10 pampers और देखते हैं कि इसमें pampers कितने आते हैं Let's see 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 We can keep the 15th one over here as well लेकिन we won't overload it और for the lower drawer we're going to keep baby lotion baby powder, his wipes and sodo cream. इसमें अभी बहुत कुछ आ सकता है लेकिन this is just the basic things जो मुझे यहाँ से उठानी है तो I won't overload it at all. यही चीज़ें हैं जो हम normally बच्चों के लिए use करते हैं wipes, sodo cream, powder and baby lotion. तो this is how it is.
और I like it. I can keep it in his cupboard, or but easily I can just, you know, pull them out and take out whatever I want. So this is it for today. I hope you liked the video. Share it with your friends and family. Do subscribe to my channel, and thank you so much for watching. Allah Hafiz. Hi guys, welcome to my channel Sara Says. Let me give you a short introduction about myself. So I am married and I have 3 kids. Inaya is my elder daughter, she's 8 years old. Phir hai Iza, she's 5 and a half. Then a 15 month old son. Or right now I am making breakfast for Inaya because I have to wake her up for her online class. So stay with the vlog. Wake up, Inaya, it's online class time. Hurry up, wake up. Update, kids are watching TV. Aur main jaati hu abhi. I'll make a cup of tea for myself kyunki baad mein maine jana hai dinner ke liye. Now I have to get ready. Hum sab cousins kahin dinner ke liye ja rahe hain. To chale, let's see ke main kya pehnu. Acha to I'm thinking to wear these, so let's get ready. मैं कुछ light से makeup करूँगी. इतना ज़्यादा मैं नहीं करूँगी. पहले मैं तैयार हो जाऊँ, फिर उसके बाद मैंने बच्चों को भी तैयार करना है. See, this is my favorite color. मैं जा रही हूँ गाड़ी की तरफ और दरवाजे मैं lock कर लूँ. और फिर मैं जाऊंगी चर्सी टिक्का. अभी हम जाएंगे चर्सी टिक्का. अम्मी है और ये मेरे अबू हैं. एंड दिस इज माय सिस्टर. यू गाइस कैन सी हर, इट्स डार्क इन द कार. Inaya and Iza are sitting with my chacha. Ji, Jersey tikka? Jersey, Peshawar ki Jersey tikka bahut mashhoor hai. Punjab se log, Lahore se log, dur dur se log yahan ke tikke khane ke liye aate hain. Jersey tikka kadai. Aise mujhe to personally ye Chinese type ka khana zyada acha lagta hai. Haan. Pata nahi kyun, mera temperament thoda different hai. अच्छा मामा, ये इनका चर्सी टिक्कों की हिस्ट्री क्या है, आपको पता है? बेटा हिस्ट्री इनकी ये है कि ये पहले नमक मंडी में हुआ करती थी, अब भी वहाँ पे हैं. लेकिन स्पेशली ये जो दुकान है चर्सी टिक्के की, ये अब यूनिवर्सिटी में शिफ्ट हो गई है और काफी सारी दुकानें इसके नाम की और भी हैं. लेकिन हैबल चर्सी टिक्का जो है वो यहाँ का बहुत मशहूर चर्सी टिक्के की दुकान है. आप आइएगा जरूर पेशावर और ट्राई भी कीजिएगा. अच्छा, हम लोगों ने पहले से दे दिया है और देखते हैं अभी कितना टाइम होगा. जेंट्स की जगह है और नीचे फैमिली हॉल है, तो हम जाएंगे फैमिली हॉल की तरफ. Your plate will load. So much change. Hello, my name is Ravi. I am from Mumbai. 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 This is the final result, and now we see. बहुत मजे की होती है जब आप आज का व्लॉग हम खत्म करते हैं. उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा.
अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें. अल्लाह हाफिज़. We'll be right back.
Thank you.
बना रही हूँ लज़ानिया, और लज़ानिया के लिए मैंने डाला ऑयल में 1 टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट, और हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे ताकि इसका कलर सुनहरा निकले। लहसुन का कलर चेंज होने के बाद अब मैं इसमें मसाले डालूंगी, और मसालों के लिए मैं रेड चिल्ली पाउडर, नमक और हल्दी का पाउडर डालूंगी। नमक मिर्च ये आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूंगी ताकि ये मसाले ना जलें। हल्का सा मैं इसको मिक्स करूंगी और फिर इसके बाद मैं इसमें कीमा डालूंगी। कीमा तकरीबन मैंने 1 किलो से थोड़ा ज़्यादा लिया है, आप चाहें तो 1 किलो भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है। कीमे को अच्छे तरीके से मसाले में मिक्स कर लें। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें टमाटर का पेस्ट डालूंगी, और ये तकरीबन 1 किलो टमाटर था उसका मैंने पेस्ट जूसर में बना लिया था, वो मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। और अब मैं इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करूंगी ताकि सारे मसाले यकजान हो जाएं। इसको आपने अच्छे तरीके से आराम आराम से मिक्स करना है, फिर उसको हम इतना पकाएंगे ताकि इसमें से पानी निकल आए। और पानी स्टेज पे मैं इसमें स्टेज पे हम हाफ कप इसमें डालूंगी सूखा प्याज ऐड करूंगी। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है, इसको इतना पकाएं ताकि इसका पानी सूख जाए और कीमा हमारे पास तैयार हो जाए। आप देख सकते हैं कि कीमा बिल्कुल तैयार हो गया है, पानी इसका बिल्कुल सूख गया है, और अब मैं इसमें डालूंगी तकरीबन 1 टेबलस्पून सोया सॉस। अब मैं ऐड करूंगी 1 टेबलस्पून वाइट विनेगर सफ़ेद सरका। अच्छे तरीके से मिक्स कर लें इसको। मैंने इसमें ऐड किया सफ़ेद ज़ीरा तकरीबन 1/2 टीस्पून, नमक आप अपने मुताबिक डालें। अब मैं एक दूसरी कढ़ाई ले रही हूँ, इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा ऑयल, और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी 2 टेबलस्पून मैदा। एक टीस्पून काली मिर्च और नमक। इसको मैं अच्छी तरीके से पकाऊंगी ताकि इसमें से एक मीठी सी स्मेल निकल आए। इसको आपने अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि ये गुठलियाँ ना बने, क्योंकि बाद में हमने इसमें दूध ऐड करना है और फिर लम्स बनेंगी। अच्छे तरीके से मिक्स कर लें इसको। अब मैं इसमें डालूंगी दूध। दूध कम ज़्यादा हो सकता है, वैसे मैंने अंदाजे से ही दूध डाला है। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। इसको इतना पकाएं कि इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की बन जाए, ना ज़्यादा रनी हो और ना ही ज़्यादा पेस्ट हो, क्योंकि अब हम इसमें नेक्स्ट स्टेप पे चीज़ डालेंगे और इससे इसका टेक्सचर थिक हो जाएगा। ये मैं इसमें चेडर चीज़ डाल रही हूँ। काली मिर्च और नमक मैंने ऐड कर लिया है इसमें।
जो वाइट सॉस है वो मैं डिश में डालूंगी बेस पे, इसको अच्छे तरीके से लेयर करूंगी। अच्छे तरीके से आप इसके बेस को कवर कर लें। अगर आपका पेस्ट सख्त हो गया हो तो आप इसमें दूध डाल सकते हैं, तो इसकी कंसिस्टेंसी चेंज हो जाएगी। लज़ानिया स्ट्रिप्स मैंने पहले से ही बॉईल करके रखे हुए थे, अब मैं इसकी लेयरिंग करूंगी, अच्छे तरीके से इसको कवर करना है। इसके बाद मैं फिर से वाइट सॉस डालूंगी पास्ता लज़ानिया स्ट्रिप्स के ऊपर। अब मैं चिकन के कीमे की लेयर करूंगी। अच्छी क्वांटिटी में आपने कीमा डालना है। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ चेडर चीज़। इसके बाद मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ मोज़रेला चीज़। लज़ानिया में आप कम ज़्यादा चीज़ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि इसमें ज़्यादा चीज़ यूज़ होता है इसलिए मैं ज़रा ज़्यादा डाल रही हूँ। अब मैं इसके ऊपर फिर से लज़ानिया स्ट्रिप्स रखूँगी। आप इस पर ऑलिव्स भी डाल सकते हैं, मशरूम्स भी डाल सकते हैं, कॉर्न्स भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास इस वक्त मौजूद नहीं थे इसलिए मैं नहीं डाल रही। फिर से इसके बाद मैंने इस पे वाइट सॉस डाला और अब मैं इस पे कीमे के लेयर्स करूंगी। इवन कर लें आप इसको ऊपर से। अब फिर से मैं इसके ऊपर चीज़ डालूंगी, चेडर चीज़ पहले मैं डालूंगी। और अब मैं मोज़रेला चीज़ डाल रही हूँ। थोड़ा सा मैं इस पे रेड चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। आप चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं, आप चाहें तो मत डालें। इसके बाद मैं इसके ऊपर ओरिगानो डालूँगी। अब मैंने इसको ओवन में 5 से 7 मिनट्स के लिए रख दिया है और इसका चीज़ सारा मेल्ट हो गया है। ये अब है इसकी फ़ाइनल लुक। तो अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।